अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अच्छी शॉपिंग। अच्छा, अगर आप हमारी वेबसाइट पे इस वक्त आ गए हैं और आप ये GK916 स्ट्राइक मी कंपनी का कीबोर्ड जो है वो लेने का सोच रहे हैं और लेने से पहले आप ये देखना चाहते हैं कि ये कीबोर्ड एक्चुअल में कैसा दिखता है, इसका बॉक्स वगैरह है नहीं है, क्या कैसी प्रोडक्ट है, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बॉक्स से। बॉक्स के ऊपर आप देख सकते हैं कि छोटा सा इसका बॉक्स है, जैसे कि कीबोर्ड भी बहुत छोटा सा है, इसमें सिर्फ 60 या 61 कीज़ हैं। बॉक्स आप इसका देख लें, ये कुछ इसके बारे में इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, इसको पॉज करके आप इसको देख सकते हैं। ये कुछ स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है कीबोर्ड की, ये भी आप पढ़ सकते हैं पॉज करके। बॉक्स को ओपन करते हैं, चलें। बॉक्स ओपन करते साथ ही आपको इस तरह का एक कीबोर्ड नज़र आएगा बॉक्स के अंदर, और ये इसका मैनुअल है, इसको लाजमी देख लें, इसमें कुछ काम की चीज़ें आपको मिल सकती हैं। इसके अलावा कीबोर्ड जो है वो हमारे पास ये है हमारा कीबोर्ड। ये कुछ ऐसा दिखेगा आपको, करीब से आपको दिखा देता हूँ एक दफ़ा। ये देखें, ये इसका नीचे से व्यू है, ये इसका ऊपर से, साइड से, दूसरी साइड से। बाकी आपको उसको ये इसकी USB केबल है, देख सकते हैं। मैं केबल लगा के आपको इसकी लाइटिंग वगैरह भी चेक कराता हूँ। अच्छा जी, हमने इसको वायर के साथ कनेक्ट कर दिया है लैपटॉप के साथ, और ये इसकी जो वायर है ये फ़िक्स वायर है, ये डिटैचेबल नहीं है। कीबोर्ड का साइज़ आप देख लें, इसमें जो है ना एरो कीज़ नहीं होते, तो ये स्पेशली जो है वो सिर्फ गेमर्स के लिए बनाया गया। अगर आपका गेमिंग के अलावा कोई और वर्क है, ऑफिस वर्क, तो ये आपके लिए इतना अच्छा नहीं है, क्योंकि इसमें एरो कीज़ नहीं है, तो आपको मुश्किल होगी। इसके अलावा कीबोर्ड की बैक साइड पे देख लें तो हमारे पास दो ये स्टैंड हैं इसके, और कीबोर्ड की लाइटिंग की बात की जाए तो इसमें रेनबो इफ़ेक्ट्स हैं, और लाइटिंग इसकी चेंज करने के लिए हमारे पास ये की दिया गया है डेडिकेटेड। इसको आप प्रेस करेंगे 1 टाइम तो लाइट चेंज हो जाएगी, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, तकरीबन इसमें 11 या 12 मोड्स हैं लाइटिंग के। और इसके अलावा अगर आपको स्विच की बात करूं तो स्विच जो है इसमें हमारे पास रेड स्विच अवेलेबल है। ये रेड स्विच आप देख सकते हैं, इसकी आवाज़ में भी आपको सुना देता हूँ रेड स्विच की। इसके अलावा इसकी जो टाइपिंग की जो आवाज़ साउंड है वो भी मैं आपको सुना देता हूँ कैसा है। ये इसकी टाइपिंग की आवाज़ है, करीब से भी आपको साउंड चेक करवा देता हूँ। तो कीबोर्ड जो है ना वो बिल्कुल बेसिक लेवल का, एंट्री लेवल का कीबोर्ड है, इसमें कुछ ज़्यादा फीचर नहीं है, बस ये गेमिंग अच्छा कीबोर्ड है, आपके सेटअप पे लगा हुआ अच्छा लगता है। छोटा कीबोर्ड है, मैं फिर बताता चलूँ, ये स्पेशली गेमर्स के लिए है। अगर आप गेमिंग के अलावा आपका कोई ऑफिस वर्क वगैरह है तो फिर ये आपको जो है ना सूटेबल नहीं है, आप फिर कोई और मॉडल देखें। तो ये वीडियो देख के आपको डिसीजन लेने में आसानी होगी। अगर आपने ऑर्डर करना है तो फिर आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। शुक्रिया।